नमस्कार, विनीता.com में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ उड़द चने की दाल की मसाला बड़ी। मेरा ये रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। चलिए देख लेते हैं अदौरी बनाने में क्या क्या सामग्री लगेगा। उड़द की दाल 1 पाव, इसे मैंने रात में अच्छे से भिगो लिया था। देखिए कितना ये सॉफ्ट हो गया है और सुबह मैंने इसे अच्छे से धुल के साफ कर लिया है। चना का दाल 1 पाव, इसको भी मैंने रात में भिगो दिया था और इसे मैं धुल के साफ कर लिए हैं। सोया 1 पाव और इसको भी मैंने अच्छे से साफ कर लिए हैं। टमाटर आधा केजी, देखिए कितने फ्रेश टमाटर हैं। इसको भी मैंने अच्छे से धो लिया है। अब मसाला देख लेते हैं। सूखा लाल मिर्च 10 से 15, गरम मसाला, हींग। सबसे पहले मैं इसको मिक्सी में पीस लूंगी अलग अलग और इन दोनों का मैं पेस्ट बना लूंगी। फाइनली मैंने इसका पेस्ट तैयार किया है। देखिए मैंने इसको मिक्सी में कितने अच्छे से पीस लिया है, बहुत महीन भी नहीं रहेगा। ये चने की दाल को भी मैंने अच्छे से पीस लिया है और मैंने इसको सोया को बारीक बारीक काट लिया है और टमाटर को भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है और यहाँ मैंने मसाला तैयार करके पीस लिया है। इसको मिक्स करूंगी धोई। एक साथ मैं इसको मिक्स करूंगी। चना का दाल पिसा हुआ, सोया, टमाटर, मसाला, और मैं इसे खूब अच्छे से चला के मिक्स कर दूंगी। देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। देख रहे होंगे आपने कितने अच्छे से मैंने इसको मिक्स किया है। अब मैं इनके छोटे छोटे अदौरी बनाऊंगी। अब मैं थाली में थोड़ा सा ऑयल लगा लूंगी ताकि चिकनाई रहे। अब मैं इसमें छोटी छोटी बरियां डालूंगी। देखिए मैंने इस तरह बड़ियों को बना लिया है। अब मैं इसे तेज धूप में सुखा लूंगी। इसको सूखने में 2 से 3 दिन का टाइम लगेगा और फिर आप इसको एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं 6 से 7 महीने तक। और आप इसे लौकी की सब्जी या नेनुआ की सब्जी में डालकर इसका और स्वाद बढ़ाएं। थैंक यू सो मच।